दोस्तों पहले मैं सोचता था कि सोना चांदी मिलना वो तो किस्मत की बात है, लेकिन हमारे चाचा के हाथ में इस उम्र में पूरा खजाना लग गया बे। भगवान दिल सबको देता है, दिलदार भी देता है, मगर हीरा किसी खास को ही देता है। अरे दीदी, आपका हीरा है तो आपका हीरो को काला टीका लगा के तिजोरी में बंद करके रखो। आपका हीरा देख के हमारी गांड जल रही है। शायद इसे ही कहते खुदा अगर हो मेहरबान, जेब में हो गांधी जी तो उम्र हो या शकल कौन देखता है।